हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस वाटर कूलर को रिपेयर करने की। आज हम इसे रिपेयर करेंगे। इसका कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है। स्टेप बाय स्टेप हम इसमें सारे पार्ट्स चेक करेंगे। थर्मोस्टेट चेक करेंगे, रिले ओएलसी चेक करेंगे, कंप्रेसर चेक करेंगे और उसका जो मेन लीड वायर है वो चेक करेंगे। थर्मोस्टेट हम चेक करें, हम देख सकते हैं यहाँ पे सही बता रहा है। कंटिन्यूटी मोड पे आप चेक कर सकते हैं, बीप बजना चाहिए तो हमारा थर्मोस्टेट सही है। ऐसे ही रिले भी चेक करना है और ओवरलोड प्रोटेक्टर जो होता है वो भी ऐसे ही चेक करना है कंटिन्यूटी मोड पे। अभी हम फ्रंट पैनल खोलने के बाद हम कंप्रेसर को चेक करेंगे। सिंगल डोर फ्रिज हो, डीप फ्रीजर हो, वाटर कूलर हो, जो रिले और पीस कंप्रेसर स्टार्ट होता है सबका प्रोसेस यही होता है चेक करने का। अभी हम इसका रिले और पी निकालेंगे और इसका मेन वायर चेक करेंगे, फिर रिले चेक करेंगे। रिले है जो कॉइल टाइप रिले बोलते हैं इसको। ऊपर वाला कॉमन है ना, कंप्रेसर की रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करेंगे। और हाथ साइड में तो ये हमारा कॉमन है, ये रनिंग। दूसरे वाले आप देख सकते हैं 14.2 ओम्स आ रहे हैं। अभी स्टार्टिंग और नीचे वाले कॉमन में दोनों चेक करेंगे तो 10 ओम के आसपास आ रहे हैं और रनिंग और स्टार्टिंग को चेक करेंगे तो 30 के आसपास आ रहे हैं, 30-34। अभी हम इसका ग्राउंड चेक कर लेंगे। ग्राउंड नहीं है, सही है। बारी बारी से तीनों टर्मिनल पे चेंज करके हम इसे चेक करेंगे। अभी हम थर्मोस्टेट का कनेक्टर लगा देंगे। उसके बाद हम मेन वायर को चेक करेंगे कि कंप्रेसर के पास कंटिन्यू है नहीं, वहाँ तक वोल्टेज प्रॉपर जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। अगर बीच में कहीं वायर ब्रेक होगा, कटा होगा, जला होगा तो कंप्रेसर तक करंट नहीं पहुंचेगा। तो हम वायर चेक करके कंफर्म कर लेंगे कंप्रेसर तक हमारा वायर कंटिन्यू है या नहीं है। तो अभी आप देख सकते हैं ये हमारा रिले का वायर है और मेन लीड को चेक कर रहे हैं। ये कॉम आ रहे हैं इसमें, तो हमारा ये वायर ठीक है। बजर मोड पे चेक करेंगे वायर को, कंटिन्यूटी में आवाज़ आएगी तो हमारा वायर ठीक है। ज़्यादा ओम से नहीं होना चाहिए। कंटिन्यूटी में आवाज़ आ रही है या एलईडी कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं, जो एलईडी टेस्टर होता है कंटिन्यूटी, उससे चेक करेंगे तो वो भी लाइट जलेगी। अभी हम ये जो पीटीसी का है ओवरलोड प्रोटेक्टर का जो हमारा वायर है इसे चेक करेंगे। यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं बज रहा था तो अभी हम इसमें रेस्टिंग लगाए, उसे साफ़ करके फिर से चेक करें। आप देख सकते हैं यहाँ पे 147 ओम्स आ रहे हैं, मीन्स कंटिन्यूटी यहाँ पे बजर नहीं ऑन हो रहा है, तो ये प्रॉपर नहीं है। बजर बजना चाहिए यहाँ पे। ये हम इसको फाइंड आउट करेंगे कहाँ पे जॉइंट है, कहाँ पे कनेक्टर है। सभी कनेक्टर को रिमूव करेंगे और देखेंगे कहीं रस्टिंग तो नहीं है, और जितने जॉइंट होंगे उसको फिर से कट करके रीजॉइंट करेंगे, वापस जॉइंट करेंगे उसे। जब तक दोनों वायर पे हमारी कंटिन्यूटी नहीं आ जाती है तब तक हम इसे फाइंड आउट करेंगे, तब तक करंट भी नहीं आएगा यहाँ प्रॉपर। सभी सिंगल डोर जो फ्रिज होती हैं किसी भी कंपनी का हो दोस्तों, ये प्रोसेस यही होता है चेक करने का। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हम रिले चेक कर रहे हैं। रिले में कोई ओम्स नहीं शो हो रहा है, ना ही कोई कंटिन्यूटी शो हो रहा है। तो ये हमारा रिले भी ख़राब है, आप देख सकते हैं कोई इसमें वैल्यू नहीं शो हो रहा है रिले का। रिले को हम चेक करेंगे, अगर ठीक होगा तो बीप आएगा। अब देखिए हम ओवरलोड प्रोटेक्टर को चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे बीप आ रहा है, तो इट मीन्स ओके। अभी हम रिले को हटा दिए हैं और नया रिले लगाए हैं। पीटीसी वही हमारा है पुराना। अभी हम चेक करेंगे
कंप्रेसर को स्टार्ट करेंगे। अभी कनेक्टर लगा लेते हैं फ़ैन का। अभी हम इसे स्टार्ट करेंगे कंप्रेसर को। कितने एम्पियर पे चल रहा है हमारा कंप्रेसर। एम्पियर मीटर लगाने का तरीका आप देख लीजिए दोस्तों। किसी एक वायर में होना चाहिए, तो जितना लोड होगा हमारे कंप्रेसर का वो यहाँ पे शो हो जाएगा। ये 1.5 एम्पियर से 1 एम्पियर के बीच में चलता है। तो देखिए हमने इसे स्टार्ट कर दिया है, आवाज़ भी आप सुन सकते हैं। 1.8 एम्पियर ले रहा है। अभी ये कम हो जाएगा थोड़ा, जैसे गैस रनिंग है। पंखा भी हमारा प्रॉपर चल रहा है। हमारा इसमें रिले ख़राब था और वायर थोड़ा ब्रेक था, उसे हमने कट करके ज्वाइन कर दिया प्रॉपर कनेक्ट। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 1.4 1.5 एम्पियर पे कंप्रेसर चल रहा है। ठीक है, इसकी हीटिंग हम चेक कर लेंगे। हीटिंग भी ठीक है। हमारा वाटर कूलर कूल कर रहा है, ठंडा कर रहा है अभी सही। आप देख सकते हैं यहाँ पे जहाँ जहाँ कॉइल है लाइनिंग बनना शुरू हो गया है। हमारा ये कूलर ठीक हो गया है। ऐसे ही वीडियो हम डेली अपलोड करते रहते हैं। कभी कभी बीच में गैप हो जाता है, समय नहीं मिल पाता है दोस्तों। तो आपको कोई भी क्वेरी हो किसी भी प्रोडक्ट के रिलेटेड, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, एसी, माइक्रोवेव, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।